अभी मैं नीचे जा रहा हूँ बुफे ब्रेकफास्ट के लिए। अभी आपको जाकर दिखाता हूँ यहाँ ब्रेकफास्ट में क्या क्या। क्या नज़ारा है, साथ ब्रेकफास्ट। ये ब्रेकफास्ट है मॉर्निंग का। ये भी दलिया और उसमें तेहरानी डाल के लो जी। अभी नाश्ता करके फ़ौजें ताज़ा दम हो गई हैं और बीच पे जा रहे हैं। बीच का व्यू आपको दिखाते हैं। ये रमादा और ये ऊपर बीच रूम है मेरा, बीच व्यू रमादा होटल। ये रमादा का अपना प्राइवेट बीच है, इस पे जा रहे हैं अभी।
ये है जी रमादा बीच। अभी जेट स्की करनी है। जेट स्की के लिए 100 दिरहम देते हैं 15 मिनट के लिए जेट स्की कराते हैं। और यहाँ पे ये है कि सेल्फ ड्राइव पे देते हैं कि आप साथ बंदा नहीं होता जैसे कि और जगहों पे होता है जी। जैसे पाकिस्तान में वो जेट स्की देते हैं, साथ उसके जेट स्की का जो मालिक होता है या उसका मुलाजम होता है वो साथ आपके पीछे वो भी लटक जाता है। लेकिन यहाँ पे वो सीन नहीं है। मैं अभी रूम में जा रहा हूँ, वहाँ से कार्ड लेके आता हूँ, फिर जेट स्की हायर करते हैं। स्पीड बोट जो होती है। अब ये देखें सामने है रमादा होटल। ये बिल्कुल ये सामने रमादा होटल है। इसका यहाँ पे शॉर्टकट ये रास्ता है, लेकिन यहाँ से आप शॉर्टकट नहीं जा सकते। ये पाकिस्तान नहीं है, ये दुबई है। और बाहर किसी भी मुल्क में आपने जाना है तो उसके रूल को फॉलो करना है, उसके कानून को। अब जैसे देखें ये इशारा लगा हुआ है, अब ये ग्रीन सिग्नल रेड हो जाएगा, यहाँ गाड़ियाँ सारी रुक जाएंगी। फिर आपका सिग्नल पैदल पेडेस्ट्रियन का अब ये सिग्नल खुल गया हमारा। अब हम क्रॉस कर रहे हैं इसको रोड पे, फिर बीच में क्रॉस करते हैं। अब अगला सिग्नल हमारा रेड है। अब हम जब तक वो ग्रीन नहीं होगा हम इसको क्रॉस नहीं कर सकते। इसको इधर टच करेंगे और वेट करेंगे। हमारा सिग्नल रेड है। सिग्नल के बाद अच्छी है, ग्रीन हो गया। इधर सारी ट्रैफिक रुक गई और आप क्रॉस कर सकते हैं इसको। रोड क्रॉस करके फिर सामने रमादा होटल आ गया यहाँ पे आप। लेकिन वहाँ से शॉर्टकट लेके आप नहीं आ सकते। आपने यहाँ रहना है तो पैदल बंदा भी कानून का एहतराम करेगा, और अगर वो इस तरह क्रॉस करेगा उससे भी जुर्माना हो सकता है। यहाँ बंदे का भी चालान हो जाता है। इसलिए एहतियात करें। इधर घुमाओ मूसा।